जैसे ही अभी बारिश चालू हो जाती है तो काफ़ी सर्दी खांसी, गले के इन्फेक्शन, टॉन्सिल, एडिनोइड्स, साइनस, कान के प्रॉब्लम्स, आँखों के प्रॉब्लम्स ये चालू हो जाते हैं, दमा। तो उसमें ये देखा गया है कि जैसे ही ये जो क्लाउडी वेदर होता है, जो लाइटनिंग होती है, जो बीज जो होती है, लाइटनिंग, तो उसकी वजह से पोलन्स जो है ना, ये काफ़ी पैमाने में क्लाउड्स की तरफ विंड से खींचे जाते हैं। फिर वहाँ पे ये और माइन्यूट पार्टिकल में ब्रोक ब्रोक हो जाते हैं और फिर वो और ज़्यादा डीपली पेनिट्रेट हो जाते हैं। तो इसलिए जैसे ही क्लाउडी वेदर हो जाता है या लाइटनिंग, तो उससे काफ़ी लोगों को ये प्रॉब्लम्स और बढ़ जाती है। दूसरा ऐसा है कि दोनों के बीच में जो नेगेटिव और पॉजिटिव जो कैटायंस एनायंस होते हैं, ये चेंज होने की वजह से फिर अस्थमा के अटैक्स भी आ जाते हैं। तो अंदर से ही ये लोगों में जो अंदर से इन्फ्लेमेशन होता है, हाइपर सेंसिटिविटी होती है, तो उसको अगर प्रॉपर तरीके से अगर हम कंट्रोल करते हैं और मैनेज करते हैं, तो फिर ये ट्रिगर भी कम हो जाते हैं और आगे के बदल भी रुक जाते हैं।